बड़ा बड़ा कहाँ है? वहाँ पे किस्म के अलग अलग किस्म के पक्षी हैं। मस्त गोले रानी बच्ची की बुआ रही है, बच्ची की ये देखो ये देखो इधर पेड़ पे बैठे हैं। मस्त वो विनर चिकन डिनर कर रहा है। ये देखो इधर आओ मैं आपको दिखाऊं। ये देखो इधर बैठा है। देखो ऊपर ही है।